हेलो गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू अवर चैनल श्रेया श्रीगुल व्लॉग्स। तो गाइस आज के इस व्लॉग में आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है। तो गाइस अभी का सीन कुछ इस तरह का है कि मेरी गाड़ी में फ्यूल नहीं है बिल्कुल भी। तो गाइस मैंने सोचा कि फटाफट से चलते हैं और अपनी गाड़ी को फिल अप करवाते हैं, क्योंकि आज संडे है और मुझे टाइम भी था। तो मैंने सोचा भाई एक व्लॉग भी बन जाएगा, तो मैं गाड़ी को लेकर के आ गया। तो अभी जो है काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है गाइस, और आई होप आपको एंगल अच्छा आ रहा होगा। भाई मैंने पूरा जो है डाउन करके रखा है इस बार कैमरा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब व्यूवर्स बोलते हैं कि आपका जो कैमरा एंगल है काफ़ी ऊपर रहता है। तो भाई मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाउन कर दिया है। तो भाई बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको एंगल कैसा आ रहा है। वैसे मैं एक बार फिर से चेकआउट कर लेता हूँ। अभी शाम के 5:03 हो रहे हैं और आज है संडे, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। और भाई ना अजीब सा लग रहा है, पता नहीं गाड़ी में ना आज पता नहीं क्या हो गया है ना, इसमें स्मेल सी पड़ गई है गाड़ी में। लाइक बड़े दिनों से गाइस मैंने गाड़ी को यूज़ भी नहीं करा है ना, तो वो भी एक रीज़न हो सकता है। बाकी इसमें फ्यूल अप करवाना है और टायर में हवा भी भरवानी है मेरे को, क्योंकि हवा भी कम है टायर्स में। जब से मैं घर से आया था ना, उसके बाद से भाई मैंने इसमें फ्यूल अप ही नहीं करवाया है। और आज मैंने सोचा कि आज टाइम निकला है थोड़ा, तो भाई इसको फ्यूल अप करवा देते हैं टाइमली। और आगे चली है ब्लैक कलर की स्विफ्ट गाड़ी। थोड़ी अजीब सी लगती है भाई, पता नहीं ना मारुति किस तरह के पेंट कर रही है ना। लाइक है तो ये ब्लैक कलर, बट हाँ उतनी इसमें शिमर टाइप नहीं जितनी होनी चाहिए इस गाड़ी में। दीदी आपको लग रहा है ऐसा? ऐसा लग रहा है जैसे बाहर से करवाया है। तो गाइस ऐसा लग रहा है जैसे बाहर से पेंट करवाया है, और ऐसा है नहीं। वैसे प्रीमियम नहीं लग रहा है, प्रीमियम पेंट नहीं लग रहा है। तो प्लीज़ यार बुरा मत मानना, जिसके पास ये गाड़ी है तो प्लीज़ बुरा मत मानना। बट हाँ यार पेंट कलर ना उतना अच्छा नहीं है इस गाड़ी का। लाइक मैं बताऊं इसमें क्या कमी? थोड़ा सा ना ग्लॉस होना चाहिए था वो भी, और इसका जो बम्पर है उसका अलग पेंट होना चाहिए था। नहीं, वो भी चलो अलग बात है, बट वो है कि इसकी जो कलर की फिनिश है ना, वो थोड़ी उतनी शिमरी नहीं है, उतना शिमर नहीं है इस कलर में। ज़्यादा ही ब्लैक है, कुछ ज़्यादा ही डल हो गया ब्लैक कलर ना, पूरा ही मतलब पूरा ही ऑफ ब्लैक कर दिया पूरा। तो चलो क्या ही कर सकते हैं भाई, अब मारुति करती है भाई ऐसी चीज़ें, अब क्या बोले। छत का भी सेम है ना। हाँ देख रहे हो अभी इस गाड़ी में भी नंबर भी नहीं पड़ा हुआ, बट फिर भी ऐसी लग रही है जैसे पता नहीं कितनी ओल्ड गाड़ी है। पता नहीं किस तरह का कलर का कॉन्ट्रास्ट बिठाया भाई मारुति ने। बाकी टेल लाइट्स काफ़ी यूनिक लग रही हैं इसकी, पूरे ग्लासी फिनिश में लग रही हैं। LED है पूरी, मस्त है। मेरी गाड़ी के इंजन से ना बेल्ट की आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा तेज़, और ऐसी आवाज़ आ रही है, पता नहीं क्या है। तो मुझे ना इसको चेकआउट करना पड़ेगा। आती बार देखता हूँ, यहाँ पे एक शॉप भी है भाई की, तो वहाँ पे चल के बताऊँगा एक बार मैं कि क्या इशू है। और इशू तो भाई मुझे पता है, बेल्ट से ही आवाज़ आ रही है, और मुझे इसका सोल्यूशन नहीं पता है। और आज से पहले कभी बेल्ट वाला जो काम भी नहीं करवाया मैंने इस गाड़ी में, तो भाई वो भी पता लग जाएगा कि एक्चुअल में क्या दिक्कत है और कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो गाइस मेरा काफ़ी ज़्यादा मन कर रहा था आज व्लॉग शूट करने का, क्योंकि आज संडे भी है। तो मैंने सोचा भाई कि एक छोटा सा व्लॉग बनाते हैं आपके लिए, और संडे ड्राइव कह लो आप, संडे इवनिंग ड्राइव। भाई मज़ा आ रहा है। और यहाँ पे सूरज की इतनी तेज़ रोशनी भी नहीं पड़ रही है, तो भाई यहाँ पे ठीक है। भाई कैसे लिए ओवरटेक स्विफ्ट वाले ने, देखा दीदी आपने, धूल उड़ा दी इसने। और भाई इतने टाइम से मैं टी-शर्ट में घूम रहा था ना, तो आज मुझे ठंड थोड़ी महसूस हुई कि भाई आज ठंड ज़्यादा लग रही है। तो भाई मैंने फिर ये जो है स्वेट शर्ट डाल ली कि हाँ कि ठीक है कि बीमार ना हो जाऊँ कहीं। और सामने चलिए टाटा की टियागो। और बाकी यार मैं बता दूं, जो इस बंदे ने पीछे लगा रखा है ना, ये बुल गार्ड बोलते हैं इसको। तो भाई इसके ऊपर भी चलान हो रहे हैं हिमाचल में, तो भाई थोड़ा ध्यान दे दें आप भी। और जब भी आप हिमाचल में एंटर करते हो भाई, तो अगर आपकी गाड़ी में ऐसा कुछ भी लगा हुआ है तो भाई थोड़ा देख के, शिमला साइड अगर आपको घूमना है फिर कुछ भी है, तो भाई ये वाली चीज़ें मत लगाना। ये बुल गार्ड बोलते हैं इसको, और इस पर चलान हो रहा है भाई हिमाचल में तगड़े वाला। तो ये आपको दिख रहा है जो बम्पर लगा है ना पीछे, इसके पीछे एक पतला सा डंडा सा लगा है। डंडा इन द सेंस कि एक बड़ी सी पाइप सी लगी है, रॉड सी, तो उसको बोलते हैं बुल गार्ड। तो भाई इस पर काफ़ी ज़्यादा चलान हो रहे हैं हिमाचल में इस टाइम ना। और वैसे तो ऑल ओवर इंडिया ही हो रहे हैं, बट हाँ हिमाचल में ज़्यादा हो रहे हैं, शिमला साइड पे। तो यार ये चीज़ देख के चलना आपने, ठीक है। और ये इलीगल पता नहीं क्यों कर रखा है, आई थिंक तब कर रखा है क्योंकि जैसे इस पर कोई टकरा जाए फिर कुछ भी है ना, तो उसकी डेथ हो सकती है, उसको इंजरी ज़्यादा हो सकती है। तो भाई इसलिए जो है बुल गार्ड को बैन कर रखा है इंडिया में इस टाइम। और हिमाचल में तो भाई बहुत तगड़ा चलान हो रहा है इस चीज़ का। तो थोड़ा देख के आपने जब भी हिमाचल में एंट्री मारनी है, तो भाई ये चीज़ें थोड़े टाइम के लिए निकाल देना। अगर आपको लगता है कि निकालना नहीं है हमको या फिर कुछ भी, तो भाई थोड़े टाइम के लिए निकाल देना, बट हाँ निकाल देना, क्योंकि चलान काफ़ी ज़्यादा महंगा हो रहा है इसका। तो ये वाला कुछ सीन है गाइज़। और अभी मैंने कोशिश पूरी कर रही हुई है कि आपको एंगल अच्छा आए वीडियो में और क्वालिटी अच्छी मिले आपको, क्योंकि मैंने इसमें ना थोड़ा सा 4K 30 FPS से थोड़ा सा इंप्रूव करके 4K 60 FPS पे जो है स्विच करा है। और आगे से आगे ऑडी भाई क्या लग रही है यार, ब्लैक कलर की ऑडी थी भाई। तो भाई ये जो रोड है काफ़ी हद तक अभी ठीक हो रहा है, कंस्ट्रक्ट हो रहा है अभी ये, क्योंकि जब लैंडस्लाइड हुई थी ना पिछली बार 2-4 महीने पहले, तो भाई पूरा रोड चला गया था ये। तो अभी जो है धीरे धीरे इस पर काम हो रहा है, और काफ़ी हद तक भाई ये जो रोड ठीक हो चुका है।
और अभी जो है हमारी गाड़ी चल चुकी है 25,264 किलोमीटर। तो भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया मुझे इस गाड़ी को उतना ड्राइव करने में, और बहुत अच्छे किलोमीटर्स गए, कोई दिक्कत नहीं हुई। और स्मूथनेस काफ़ी बढ़ गई अब गाड़ी की। बस वो ये कि आगे से ना बेल्ट की आवाज़ आ रही है, तो भाई उसको चेक कराता हूँ आती बार क्या दिक्कत है उसमें। तो गाइस जैसे मेरी गाड़ी खड़ रही है ना, जैसे मैं अपनी गाड़ी को रोक रहा हूँ तो भाई बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, ऐसी आवाज़ आ रही है, पता नहीं क्या है वो। तो उसको दिखाते हैं, आती बार दिखाते हैं उसको। और भाई हम जो है अभी फ्यूल स्टेशन पे पहुँचने वाले हैं, यहाँ से कुछ ही मीटर्स की दूरी पे है फ्यूल स्टेशन। देखो फ्यूल अप करवाने का जो है ना मज़ा तभी आता है। हम बच गए अभी। कैसे? रोड चला गया था यहाँ से। वो तो देख लिया था मैंने। भाई बहन डर गई मेरी कि क्या कर रहा है। वो तो देख लिया था मैंने रोड यार, वो तो चला गया है। भाई तो मिट्टी इतनी उड़ रही है ना गाइस यहाँ पे, जिसकी कोई हद नहीं है भाई। ये देखो आप, और ये कहाँ रोक दी भाई गाड़ी इसने। और भाई ये देखो अब नई नई चीज़ें खुल रही हैं भाई यहाँ पे। भाई पता नहीं क्या होता है जब भी ना मैं मार्केट में आता हूँ ना, एक तो भाई मैं आता है बहुत लेट हूँ, 2 महीने बाद, 2 हफ्ते बाद, 3 हफ्ते बाद, तो भाई कुछ ना कुछ नया चेंज देखने को मिल ही जाता है मुझे। गाइस कभी कभी आवाज़ आ रही है वो बेल्ट वाली ना, अभी आ रही है, अभी ज़ोरों से आ रही है भाई। सुनो गाइस, आई थिंक आपको आएगी नहीं, बट हाँ बहुत तेज़ आवाज़ है, हमें आ रही है। और भाई फ्यूल स्टेशन भी आने वाला है। अच्छा वो जो ऊपर खड़ते हैं। तो भाई यहाँ पे पहुँच गए हम फ्यूल स्टेशन। ये रहा हमारे सामने फ्यूल स्टेशन, यहाँ पे फ्यूल अप करवाते हैं गाड़ी को और देन आपसे मिलते हैं। सो गाइस अभी का सीन कुछ इस तरह का है कि मैंने अपनी गाड़ी के टायर्स में हवा भरवा ली है 32 PSI ईच टायर, और गाड़ी में पेट्रोल भरवा लिया है 1000 रुपीज़ का। और भाई मेरी पॉकेट मनी भी ख़त्म हो गई। क्या बोलूँ यार, सच में पैसा ही नहीं रहा भाई, क्या बोलूँ। लगता है मुझे गाइस कि मुझे बीच में ना बाइक लाने की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि अभी घर का काम भी चलाया ना, तो जिसके चलते भाई पैसे नहीं रह रहे मेरे पास, और मैं घर से ज़्यादा मांग भी नहीं रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है यार कि क्या ही मांगने हैं। और अभी यूट्यूब की इनकम भी कुछ नहीं हो रही है, अभी उसके लिए जो है मैं एलिजिबल ही नहीं हूँ, तो भाई वो अलग चक्कर है। तो अभी जो है 1000 रुपीज़ का पेट्रोल भरवा लिया है मैंने इस गाड़ी में। अभी जो है सिर्फ फुल से जो है 4-5 बार्स कम है, बाकी तो भाई फुल ही है समझो आप। और अभी जो है आराम आराम से चल रहे हैं। और पीछे एक शॉप थी जहाँ मेरे को उस गाड़ी की बेल्ट दिखानी थी आगे वाली, बट यार वहाँ पे भाई लोग काफ़ी काम कर रहे थे और वहाँ पे बहुत बिजी थे वहाँ पे बंदे। तो मैंने सोचा कि थोड़ा आगे चलते हैं, एक और शॉप भी है जिनको मैं जानता हूँ, तो वहाँ पे एक बार दिखा लेता हूँ उसको, क्योंकि अब जो है गाड़ी बहुत तेज़ आवाज़ कर रही है। और आई थिंक आपको कैमरा में नहीं जस्टिस हो पाएगी, बट हाँ मैं सुन पा रहा हूँ उस आवाज़ को, अभी भी आवाज़ आ रही है, कंटिन्यूस आ रही है। तो देखते हैं भाई क्या सीन है इसका। और बस ये है कि भाई खर्चे बेफालतू में हो रहे हैं भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे। तो बस अभी भी आवाज़ आ रही, सुनो आप। चर की आवाज़ है, पता नहीं क्या है ये यार। तो मेरे को जहाँ तक लगता है भाई बेल्ट की आवाज़ लग रही है मुझे। भाई क्या कर रहे हैं ये? तो ये क्यों रुका था? अच्छा इसको ऊपर जाना था भाई, इंडिकेटर तो दे भाई। कैसे बंदे इंडिकेटर नहीं देते हैं भाई, हद ही कर रखी है लोगों ने। ये देखो यार, की गलती है, कहाँ घुसा दिया मेरे को। और यहाँ पे ना पूरा रोड का पैच खराब हो रखा है भाई, तो भाई क्या ही बोलें यार। यहाँ पे भी चला काम, पुल वगैरह पड़ रहा है यहाँ पे, बट इसमें भी टाइम लगेगा अभी। दीदी भी शॉप है मॉडिफिकेशन वाली, देखो यहाँ पे स्पीकर्स वगैरह लगते हैं। यहाँ से लगवाए मैंने गाइस अपनी गाड़ी में रिले, माउंट कस्टम। बाकी यार चलते हैं बिल्कुल आराम आराम से यार। मेरे को अपनी गाड़ी का काम करवाना है भाई, वो हो जाए भाई, क्योंकि मुझे डर लग रहा है कहीं ऐसा ना कि रास्ते में इसकी बेल्ट टूट जाए। वैसे इतनी जल्दी टूटनी तो नहीं चाहिए थी, अभी गाड़ी टोटली मतलब 25,000 चली हुई है। तो भाई देखते हैं, पता करते हैं इसका कैसे क्या सीन बनता है इसका। और क्या पता कुछ बोल्ट वगैरह का इशू हो या कुछ भी हो सकता है, देखते हैं भाई। तो गाइस इसी के साथ मैं ये वीडियो ही एंड करता हूँ, और आई होप गाइस ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी गाइस तो प्लीज़ वीडियो को कीजिएगा लाइक, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और मिलते हैं कैसी मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, टिल देन बाय बाय गाइस।